हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। अगर आप भी यूज करते हैं Redmi 15C का फ़ोन और आपके फ़ोन में कोई भी साउंड प्रॉब्लम है दोस्तों, तो साउंड प्रॉब्लम को कैसे सही करना इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। 100% गारंटी सारी साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आप अपने फ़ोन के सेटिंग्स में आइए। यहाँ पे आने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपकी स्क्रीन पे शो होता है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार है, सर्च बार पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लिखना मोनो। मोनो लिख के आप लोग सर्च करिएगा तो मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन आपको मिल जाएगा। मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे आप क्लिक करिएगा। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप लोग देखिएगा स्क्रीन पे कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। मोनो ऑडियो के ऑप्शन को आप लोग ऑन कर दीजिएगा। इस ऑप्शन को ऑन करने के बाद जो ऑडियो बैलेंस है इसको आपको पहले कोई म्यूजिक चला के चेक कर लीजिए। इसको जो है लेफ्ट साइड करने पे या राइट साइड करने पे या सेंटर में करने पे, ऑडियो बैलेंस कहाँ पे करने पे आपके फ़ोन में बेटर साउंड मिल रहा है। वैसे अगर आपको सेंटर में मिले तो आप इसको सेंटर में कर दीजिएगा। ओके, आप चेक करके जहाँ पे भी मिले सही साउंड वहीं पे कर दीजिए। इसके बाद फिर से हम फ़ोन के सेटिंग्स में आते हैं। यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन है, आप इस पर क्लिक करते हैं सेटिंग के अंदर। साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको मिलता है। ऊपर से मीडिया का आप जो साउंड कम ज़्यादा यहाँ से आप लोग कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे नीचे आते हैं और नीचे आते हैं यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट है। आप साउंड इफ़ेक्ट पे जब क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ग्राफिक इक्वलाइजर है, तो इसमें भी आप साउंड सेटिंग कर सकते हैं। वैसे कस्टम है, रॉक है, तमाम है। जो भी आप क्लिक करके देखिए कैसा भी आपको सेट करने पे आपके फ़ोन में जो बेटर साउंड मिल रहा है वहीं करके इसको छोड़ दीजिए और सारी साउंड प्रॉब्लम आपकी इस तरीके से सॉल्व हो जाएगी।